एक दिन हरा तोता और उसका बच्चा आसमान में बहुत ऊंचा उड़ते उड़ते बादलों के ऊपर पहुंच गए। अचानक उन्हें सफेद बादलों के बीच एक गोल लकड़ी का ड्रम पड़ा दिखाई दिया। बच्चा उत्साहित होकर उस पर हल्की थपकी मारता है और अचानक पूरे आसमान में बादल गूंजते हुए नीचे बारिश बरसाने लगते हैं। तोता हैरान रह जाता है जब उसे समझ आता है कि यह रैन ड्रम है, जो जिस दिशा में बजाया जाए वही बारिश कर देता है। बच्चा खुशी से बोला, पापा चलो रेगिस्तान वाले गांव को पानी दे आते हैं। दोनों उड़कर लोगों को बारिश देकर हीरो बन जाते हैं। अगर कहानी पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें।